तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। वेलकम बैक टू आवर वीडियो। तो आज हम खेलने जा रहे हैं ये गेम ट्रक मास्टर वर्ल्ड। तो चालू करते हैं। मैंने चालू ही कर लिया ऐसे। तो इधर जिसका सबसे ज़्यादा होगा पर हमको ऐड नहीं लेनी। ऐड नहीं, ये क्या है? एवरीथिंग इज लोडेड एंड रीड भी नहीं करने देते। ठीक है चलो खेलते हैं। ये खेलना चल रहा 50% लोडेड हुए। हाँ हो गया। ट्रैकिंग कर लिया है। और ये स्टैंडर्ड फॉर्म हमारे पास $25,000 है। हाँ ये अच्छा है ब्रो। और ये टर्न ले लिया। किधर से किधर जाना है मैंने देखा नहीं। तो आर पर हो गया। आर पर अरे ये भी पूरे 360 नहीं घूमता। ये 360 पूरा घूमता है। 360 पूरा घूमता है। अरे इधर हमारा ट्रक अटका है। अब क्या करें? हाँ यार पर जादू है क्या इधर? कितना टाइम वेस्ट हो रहा है। लगता है नहीं। हार पर कैसे हो रहा है ये? मैजिक है, जस्ट मैजिक। अबे यार ये गाड़ी क्यों ठोका? इस गाड़ी को मैं इस गाड़ी वाले बंदे को मैं मार डाल दूंगा। अब इसको जाना है। कौन सी गाड़ी है पता नहीं, पर है तो कौन सी गाड़ी भी पता नहीं। जा रही तू हमारे बीच में आ गई। हमारे बीच में आ गई। और इधर हम जॉब भी कर रहे हैं। जॉब यार अब फिर से गाड़ी नहीं आनी चाहिए, नहीं तो फिर बे क्या हुआ है? क्या बात करते हैं? कुछ भी करता है ये गेम में। और अगर हमने किसी गाड़ी को पता नहीं अभी इग्नोर ट्रैफिक सिग्नल $200 कट गए। नहीं सैलरी क्या कट गए? कौन से रोड पे चलो? रॉन्ग साइड से चलो। शायद डिवाइडर नहीं दे सकते। ये कौन से देश है? हाँ यूएसए। अबे इंडिकेटर दे दी। अरे मैं चालू ही रख देता हूँ इंडिकेटर। बंद कर इंडिकेटर। हाँ अब वैसे इधर तू गाड़ी रोकते रहे। अरे हमको तो फिर से वो मतलब यार गाड़ियाँ ठोकते हो हम। ये क्या हुआ? लेफ्ट में खांसी आ गई थी। अब हाईवे लगता है। नहीं हाईवे नहीं, उधर पार बाइक रास्ता है। ये हाईवे लगता है। अरे हाईवे लगता है। यार पर नहीं था। क्या गुंडा बनेगा? इधर से तो बस भी जाती है, ट्रक भी जाती है। घाटे का इधर घाट नहीं, ये घाटे। हाँ वो भी हमारे जैसे ट्रक।
ये क्या हुआ अगर अरे तो अगर ठोका तभी भी नहीं हो कटे हमारे पैसे। अगर इधर रेंज और क्या कर रही है ग्रीन कलर में, वो देखो वो देखो रेंज और नहीं थी, वो रेंज और नहीं थी। उल्टी गाड़ी नहीं, उल्टी नहीं, मेरे को ऐसे उधर क्या है, घाट है लगता है, नहीं ब्रिज है, घाट होता ना मजा आता। ब्रिज पे मैं 1000 बार चुका, मतलब ट्रक मास्टर इंडिया में, मतलब मैं गेमिंग नहीं करता उसके ऊपर, पर ट्रक मास्टर इंडिया बहुत अच्छी गेम है। ऐसे वेलकम टू चेन्नई वेल्लोर ऐसे हमारे स्टेट होता है, उसमें से एक स्टेट हमको चुनना होता है और फिर वो हम उस स्टेट में ट्रक चलाते हैं और फिर हम ऐसे याद नहीं अब, तो फिर उसकी एक एपिसोड बना तो उसके ऊपर देखो, सेम इसी ट्रक मास्टर वर्ल्ड जैसे ही।
तो गाइस इधर मैं ग्राफिक्स चेंज कर रहा हूँ बहुत सारी ड्राइविंग करके। अब मैं थोड़ी देर ही मतलब रुको जरा, अभी इधर स्पिन द व्हील है। स्पिन द व्हील में क्या है तो अरे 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 हाँ ये क्या कर रहे थे। आज के लिए बस इतना ही। 2 मशीन मिल गए, सॉरी इंजन मिल गए। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। टाटा बाय बाय, सी यू लेटर, गुड बाय।